एक घने जंगल में एक छोटी चिड़िया रहती थी। वो रोज अपने बच्चों के लिए दाने जुटाती और अपने छोटे से घोंसले में खुश रहती थी। एक दिन आसमान में काले बादल छा गए, बिजलियां चमकने लगीं, तूफान आने वाला था। बाकी सारे पक्षी अपने अपने घोंसले छोड़कर उड़ गए, लेकिन वो छोटी चिड़िया वहीं रही। उसने अपने बच्चों को देखा और कहा, अगर मैं डरकर भाग गई तो तुम्हें कौन बचाएगा? वो अपने बच्चों पर पंख फैलाकर बैठ गई। तेज हवा चली, पेड़ टूटे, बारिश बरसी, लेकिन वो हिली नहीं। जब तूफान थमा, घोंसला आधा टूट चुका था, पर उसके बच्चे जिंदा थे। उस दिन सब ने देखा, मां का प्यार हर तूफान से मजबूत होता है।